तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सारे अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। बेस्ट टॉप 5 साउंड इफेक्ट्स वेबसाइट्स, जहाँ से आप अपने कमर्शियल वीडियोस के लिए बी रोल बनाते हैं। जो आप बी रोल एडवर्टाइजमेंट ऐड के लिए बी रोल एडवर्टाइजमेंट ऐड के लिए आप साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं वो मैं बताऊंगा। वेबसाइट के नाम बताऊंगा। मैं 5 टॉप वेबसाइट लेके आया हूँ साउंड इफेक्ट्स के लिए। तो चलिए देखते हैं हमारी टॉप 5 साउंड इफेक्ट वेबसाइट। तो गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमारी ये वेबसाइट खुली हुई है MIXKIT.com। मैंने आपको पहले भी कई वीडियोस में बताया है कि ये वीडियो के लिए, म्यूज़िक के लिए, साउंड इफेक्ट के लिए, टेम्पलेट्स के लिए भी है। तो आज हम देखने वाले हैं साउंड इफेक्ट। तो गाइस, ये इस वेबसाइट पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं और मैंने इसके साउंड इफेक्ट यूज़ किए हैं अपने कॉमर्शियल प्रोजेक्ट में। जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ, उस कंपनी में मैंने बहुत जगह इसके जो इफेक्ट्स हैं वो यूज़ किए हुए हैं। जैसे मैंने टोन, टंग, पॉपअप साउंड, ये सारे मैंने यूज़ किए हुए हैं। यहाँ पर आपको एनिमल साउंड मिल जाएंगे। बहुत सारे अमेजिंग साउंड्स हैं यहाँ पर, वो आपको मिल जाएंगे। आप इजीली डाउनलोड करके अपने यूज़ कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ अपने सेकंड वेबसाइट की, जिसका नाम है freesound.org। freesound.org ये भी एक अमेजिंग वेबसाइट है। यहाँ पर आपको फ्री साउंड्स मिल जाएंगे, लाइक म्यूज़िक भी मिल जाएंगे और आपको और क्या कहते हैं, आपको साउंड इफेक्ट्स भी मिल जाएंगे। देखिए आप पे क्यूरियस क्रीप, इलेक्ट्रो, फुट स्टेप, यहाँ पर बहुत सारे साउंड है। जैसे मैं आपको कुछ बजा के दिखा सकता हूँ। नहीं, मैं इसमें नहीं बजाता हूँ। हो सकता है कभी कभी आप यहाँ पे इस वेबसाइट को मैं आपको लिंक दे दूँगा, तो आप चेक कर लेना। अब मैं बात करता हूँ अपने थर्ड वेबसाइट की। जो थर्ड वेबसाइट मेरी है वो है BBC साउंड इफेक्ट। BBC साउंड इफेक्ट्स। BBC आपने नाम सुना होगा। ये उन्हीं की वेबसाइट है जो BBC न्यूज़ है। उन्हीं की ये स्टॉक वेबसाइट है और ये लोग अलाउ करते हैं कि इनकी वेबसाइट लाइब्रेरी से आप फ्री में साउंड डाउनलोड करें। साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपने कॉमर्शियल प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। ये परमिशन देते हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर बहुत सारी, इनकी भी ह्यूज लाइब्रेरी है। 33,066 यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं। आप अपने कॉमर्शियल प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। हो सकता है आपको यहीं पर सारे जो आपको ज़रूरत के हैं बहुत सारे मोस्टली मिल जाएँ, आपको किसी और साइट पे ना जाना पड़े। अब मैं बात करता हूँ अपने फोर्थ वेबसाइट की, जो कि है 99 साउंड। 99 साउंड्स में भी आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर ये ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आपको ड्रम सैम्पल्स, रेन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक साउंड, यहाँ पर बहुत सारे इनके साउंड्स हैं। यहाँ पर आप डाउनलोड करिए, यूज़ करिए और मुझे बताइए कि आप कौन सी वेबसाइट यूज़ करने में मज़ा आ रहा है कमेंट में। और हम बात करते हैं लास्ट वेबसाइट की, जो है कि हमारी ऑरेंज फ्री साउंड्स भी अमेजिंग वेबसाइट है। यहाँ पर आपको लूप साउंड मिल जाएंगे और बैकग्राउंड म्यूज़िक मिल जाएंगे, रिलैक्स म्यूज़िक मिल जाएंगे, क्लासिक म्यूज़िक मिल जाएंगे और साउंड लोगों के लिए साउंड्स मिल जाएंगे। एक टोन्स जो होती हैं, जो छोटी छोटी रिंग टोन्स टाइप, वैसे आपको अमेजिंग साउंड मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट में एनिमल साउंड, बीप, बेल साउंड, डोरबेल साउंड, फनी साउंड, नेचर साउंड, रिलैक्सिंग साउंड, स्कैरी साउंड, स्ट्रीट साउंड, बहुत सारे यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स हैं। वो आप डाउनलोड करिए, यूज़ करिए और मुझे बताइए कि आपको कौन सी वेबसाइट सबसे ज़्यादा पसंद आई कमेंट में। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करें और शेयर करें वीडियो को फिल्म मेकर दोस्तों के साथ, वीडियो एडिटर दोस्तों के साथ, जो साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं फ्री साउंड इफेक्ट। कॉपीराइट के चक्कर में जो यूट्यूब पे काम करते हैं, उनको ज़रूरत होती है साउंड इफेक्ट की। तो ये थी हमारी टॉप 5 फ्री साउंड इफेक्ट वेबसाइट फॉर यूट्यूबर्स और फिल्म मेकर्स और फॉर कॉमर्शियल प्रोजेक्ट्स। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।